حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الأولياء والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى إلى مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز السامعين وناظرين محترم بزم طلبائے قدیم و محبان جامع نظامیہ جدہ کے زیر اہتمام ماہ ربیع الثانی کے موقع پر تقریباً 4-5 روزہ مقام غوث اعظم کے عنوان سے حضور محبوب سبحانی قطب ربانی پیر لاسانی قندیل نورانی شیخ ابو محمد محی الدین عبد القادر گیلانی الحسنی والحسینی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حیات طیبہ کے مختلف گوشوں پر گفتگو کی جاتی ہے علماء کرام کے خطابات ایک سلسلے وار آپ کے سامنے رکھے جاتے ہیں ناظرین سامعین محترم اسی ہر سال کی طرح اس سال بھی حضرت پیران پیر سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے حالات زندگی کے تعلق سے اور آپ کی سیرت طیبہ کے تعلق سے میں چند باتیں آپ پہ گوشے گزار کرتا ہوں چلو حاضرین محترم قرآن مجید کے جس آیت مبارکہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا ہوں اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ ذِكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِي الصَّالِحُونَ اللہ رب العالمین نے فرمایا بے شک ہم نے اس بات کو لکھ دیا قرآن مجید کے اندر بھی اللہ کے کلام میں بات موجود ہے اور تمام آسمانی کتابوں کے اندر بھی ہمارا یہی فیصلہ کیا فیصلہ کہ بے شک میرے زمین کے وارث میرے زمین کے جو مالک ہیں وہ میرے محبوب بندے ہیں میرے اولیاء ہیں میرے صالحین ہیں تو اللہ رب العالمین جو اپنے محبوب بندوں کو جب اپنی بارگاہ کا قرب عطا کرتا ہے اپنے محبوب بندوں کو اور ان کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے تو ان کو جو ہے نا جب محبوب بنا لیا اور ان کو اس زمین کا وارث بھی بنا دیا تو گویا اولیاء اللہ جو ہوتے ہیں اب یہاں پر اس آیت کی تفسیر میں بعض مفسرین نے فرمایا یعنی اس عرض سے مراد جو ہے یہ عرض دنیا ہے بعض نے فرمایا کہ وہ عرض جنت ہے تو گویا اگر وہ عرض جنت بھی مراد لے لیں گے تو یہ عرض دنیا سے بڑھ کر فضیلت کے اعتبار سے وہ عرض جنت ہے تو اللہ والے جو ہوتے ہیں وہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو جو ہے نا عرض جنت کا وارث بنا دیا تو گویا جو ہے اللہ کے جو محبوب بندے ہیں جن کو اللہ رب العالمین نے اپنا قرب عطا کیا یقیناً وہ محتاج نہیں ہوتے اللہ رب العالمین ان کو صاحب اختیار بناتا ہے آئیے اسی طرح قرآن مجید کے بہت سے آیات میں اللہ رب العالمین نے اپنے محبوب بندوں کا ذکر فرمایا کئی پر فرمایا کہ الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون کہ آگاہ ہو جاؤ بے شک میرے دوستوں کو نہ کسی چیز کا خوف ہوتا ہے نہ ہی وہ غمگین ہوتے ہیں الذین آمنوا وکانوا یتقون بس یہ وہی لوگ ہیں جو ایمان لائے اور تقوی کو اپنا مقصد حیات بنائے رکھا آئیے سامعین حاضرین محترم آج ہم حضور پیران پیر غوث اعظم دستگیر رحمت اللہ تعالیٰ علیہ کے سیرت طیبہ کے کچھ حالات میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں پھر آپ کی تعلیمات بھی آپ کے ارشادات بھی اور آپ کا زہد و آپ کا تقویٰ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہوں چلو آئیے سامعین ناظرین محترم آپ کا نام نامی عبد القادر ہے اور آپ کی جو کنیت ہے وہ ابو محمد ہے اور آپ کے جو القابات ہیں جو پوری دنیا جو ہے جو القابات سے آپ کو یاد کرتی ہے کوئی آپ کو محی الدین کہہ کر یاد کرتا ہے کوئی محبوب سبحانی کہہ کر یاد کرتا ہے کوئی غوث اعظم کہہ کر آپ کو یاد کرتا ہے کوئی غوث الثقلین کہہ کر آپ کو یاد کرتا ہے آئیے ناظرین سامعین محترم آپ کی جو ولادت بسعادت ہے وہ 470 ہجری سرزمین گیلان میں آپ کی ولادت بسعادت ہوئی یہ
ईरान का एक सूबा है गिलान, वहां पर जो है आपकी विलादत बसादत 29 शाबानुल मुअज्जम को हुई। और जिस रात हुजूर पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला की विलादत बसादत हुई, तो उस वक्त जो है सरजमीन गिलान में मजीद जो है 1100 बच्चे तवल्लुद हुए, 1100 लड़के तवल्लुद हुए। ये पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला की जो निस्बत हुई इन बच्चों को, और बाज किताबों के अंदर आपकी सीरत में बात मौजूद है कि जो बच्चे पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला के विलादत की निस्बत जो रात पीराने पीर पैदा हुए, मजीद जो है सरजमीन गिलान में 1100 बच्चे तवल्लुद हुए। अल्लाह तबारक व तआला ने इन बच्चों को पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला की निस्बत से जो है ना इनको भी जो है 1100 को जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने विलायत का दर्जा अता फरमाया। अब अंदाजा कीजिए अगर इन बच्चों को पीराने पीर की विलादत से निस्बत हो जाए, इनको भी यह निस्बत हो जाए कि जिस रात पीराने पीर की विलादत हुई और इसी रात ये भी तवल्लुद हुए, ये भी पैदा हुए, अल्लाह तबारक व तआला ने पीराने पीर की निस्बत से जो है ना इन 1100 बच्चों को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दर्जे विलायत पर फायज किया, तो इस बात से अंदाजा हो जाता है कि जिन बच्चों को निस्बत हो जाए पीराने पीर से अल्लाह उनको विलायत के दर्जे अता फरमाए। और अंदाजा कीजिए इस बात से कि हुजूर पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला अलैह ने अपनी जिंदगी में अपनी निगाहों से कितनों को दर्जे विलायत पर फायज किया होगा, इसका कौन अंदाजा लगा सकता है। आइए पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला की सीरत के कुछ इब्तदाई हालात भी मैं आपके सामने रखता चलूं कि जिस रात पीराने पीर 29 शाबानुल मुअज्जम को पैदा हुए और उस वक्त जो है गिलान के अंदर जो है चांद का मसला बना, क्योंकि अबर आलूदगी की वजह से लोगों को चांद नजर नहीं आया, लेकिन जिस रात 29 शाबान को पीराने पीर पैदा हुए तो आपकी सीरत में यह बात मौजूद हुई कि आप पैदा हुए तो करामत का जहूर हुआ, आप पैदा हुए आपसे करामत सादिर हुई। करामत भी कैसी करामत, आपने जो है वक्त सहर से दूध को नोश नहीं फरमाया। ये बात इतनी मशहूर हो गई सरजमीन गिलान में कि सादात घराने के अंदर एक ऐसा बच्चा तवल्लुद हुआ है जो है माँ का दूध नहीं पीता, तो इससे जो है लोगों ने जो है पीराने पीर गौसे आजम ने पैदा हुए करामत का आपने जो है ना करामत आपसे सादिर हुई, तो जहां पर आपसे करामत का जहूर हुआ वहीं पर पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला ने लोगों को पैदा होते ही एक मसला बताया कि कहा कि लोगों अगरचे के गिलान में अबर आलूदगी की वजह से चांद नजर नहीं आया तो लेकिन जो है आज ये कुम रमजानुल मुबारक है, तो इस तरह पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर ने पैदा होते ही करामत जाहिर की, वहीं पर लोगों को एक मसला बताया तो लोगों ने फौरन जो है ना आपके इस अमल को देखकर रोजा रख लिया। नाज़रीन समाईन मुहतरम, हुजूर पीराने पीर गौसे आदम दस्तगीर रहमतुल्लाह तआला अलैह की विलादत उस घराने में हुई। पहली बात तो यह है कि हसब और नसब के एतबार से इमाम हजरत पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह वालिद गिरामी के एतबार से, हसब और नसब के एतबार से वालिद से आप हसनी सादात हैं और वालदाए माजिदा से आप जो है ना हुसैनी सादात हैं, तो आपको जो है ये शर्फ हुआ कि आप नजीबुत तरफ़ैन यानी दोनों तरफ से आपको जो है सादात होने का शर्फ हासिल हुआ कि आप वालिद के एतबार से भी सय्यद हैं और वालदाए माजिदा के एतबार से भी आप सय्यद हैं। आइए नाज़रीन समाईन मोहतरम, आपने उस घराने में आँख खोली जो आपके वालिद गिरामी भी वली कामिल हैं, आपकी वालदाए वाजिदा भी वली कामिला हैं, आपके नाना जान भी वली कामिल हैं और आपके दादा जान भी वली कामिल हैं, इसी तरह जो है आपकी फूफी जान भी जो है वो भी वक्त की बहुत बड़ी वली कामिला गुजरी हैं। आइए नाज़रीन समाईन मोहतरम, आपका ये घराना रहा कि जहाँ उस घराने में जहाँ इल्म भी था, तकवा भी थी, तहारत भी थी, विलायत भी थी, जोहद के जो है आला मकामात पर जो है आपके वालिदैन फाइज थे, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस घराने में पीराने पीर गौसे आदम मुस्तगीर रहमतुल्लाह तआला को पैदा फरमाया। आइए इब्तदाई तालीम आपके अपने घर में हुई है और इसी तरह जो है आपकी इब्तदाई तालीम में अगर देखा जाए तो जो है आपको जब 4 साल आपकी उम्र मुबारक थी तो आपके वालिदे गिरामी यानी बिस्मिल्लाह खानी के लिए जो आपको जो है मकतब में ले जाया गया और वहाँ पर बैठाया गया, तो आपके उस्ताद मोहतरम ने जब आपकी बिस्मिल्लाह खानी फरमाई तो उस वक्त में आपसे कहा कि बेटे तऊस तस्मिया की पढ़ा जाए। ये बुज़ुर्गों का तरीका रहा है कि हमेशा से जो है ना जब बच्चे 4 साल जो है ना 4 महीने 4 दिन के जब हो जाते हैं तो उनकी बिस्मिल्लाह खानी किया जाता है, तो इस तरह जो है पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह के वालदा ने आपको जो है मकतब में शामिल माने दाखिल किया और उस्ताद के पास बिठाकर आपको जो है ना बिस्मिल्लाह खानी का जब आपसे आगाज़ फरमाया यानी बिस्मिल्लाह खानी का जब माने प्रोग्राम जब रखा गया और आपका बिस्मिल्लाह खानी का प्रोग्राम जिस वक्त शुरू हुआ तो आपके उस्ताद ने फरमाया कि बेटे अब्दुल कादिर आप जो है तऊस तस्मिया के साथ शुरू करो, तो अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने फरमाया कि जो है आपने 19वें पारे से अपनी तिलावत शुरू फरमाई।
तौस तस्मिया के बाद 1912 से। तो उस वक्त आपके उस्ताद ने फरमाया कि ये कैसे है कि मैंने आप तो यहाँ पर दाखिल किया गया बिस्मिल्लाह खानी के लिए, तो आपके जो है ना उस वक्त आपने फरमाया कि मैं जिस वक्त अपनी वालदा माजिदा के बतन मुबारक में था तो उस वक्त मैंने 18 पारे मेरी वालदा को याद थी, और उस वक्त मैं जब वालदा के बतन में था तो मेरी वालदा तिलावत करती थी, तो उस वक्त मैं सुनकर जो है 18 पारों को याद कर लिया हूँ। अब यहाँ मेरी तालीम का आगाज 1900 पारे से शुरू होना चाहिए। सुभान अल्लाह, पता ये चला कि पीराने पीर गौसुल आजम दस्तगीर रहमतुल्लाह अलैह माँ के बतन में थे, 18 पारों को आपने जो है ना जबानी याद फरमा लिया, और आपकी तालीम का आगाज 1900 पारे से भी। इस तरह जो है कम सीनी की उम्र में ही आपने जो है हिफ्ज़ कुरान की सआदत को मुकम्मल फरमाया, और इब्तदाई तालीम आप जो है सरजमीन गीलान में ही आपने हासिल फरमाया, और इसी तरह जो है ना पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह 18 साल की उम्र के अंदर जो है आप बगदाद तशरीफ लाए उलूम दीन के हासिल करने की गरज से। तो उस वक्त जब बगदाद तशरीफ लाए तो आपकी जवानी की उम्र थी तकरीबन 18 साल, आपकी सीरत की किताबों के अंदर ये बात लिखी भी है। तो पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला 18 साल की उम्र में जो है आप बगदाद तशरीफ लाए और वहां पर आप उलूम को हासिल फरमा रहे थे, और उस वक्त जो है सरजमीन बगदाद के अंदर एक बहुत बड़े अल्लाह के वली थे और कुतुबुल अख्ताब के दर्जे पर फाइज थे, और जो है उनकी जब मजलिस होती थी महफिल होती थी वाज़ो नसीहत की हजारों की तादाद में लोग जो है ना शरीक हुआ करते थे। तो पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह आपने जो है उस मजलिस में शिरकत फरमाने की गर्ज से गए, और वह बुजुर्ग का नाम था शेख अबुल वफा अबुल रिजा के नाम से मशहूर थे वो बुजुर्ग। तो आप जो है पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह उनकी मजलिस में शिरकत फरमाने के लिए हाजिर होने की गरज से गए, और उस वक्त शेख अबुल वफा अबुल रिजा जो है लोगों को बाज़ो नसीहत फरमा रहे थे, और लोगों का अज़दहाम लोगों का कसीर मजमुआ उस वक्त मौजूद था। तो उस वक्त जो है पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला उस मजलिस में जब जो ही आप दाखिल हुए तो उस वक्त वो बुजुर्ग अपने खिताब को रोक दिया, अपनी गुफ्तगू को आपने मौकूफ़ फरमा दी, और जो है आवाज़ दी कि ये जो बच्चा अभी अभी अंदर दाखिल हुआ है उसको उस मजलिस से बाहर कर दो। सारे लोग उन पर सकते का आलम तारी हो गया, सबकी निगाहें अब्दुल कादिर गिलानी पर पड़ गई। उसके बाद पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह को मजलिस से बाहर कर दिया गया। फिर उसके बाद कुछ ही देर में पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह दोबारा उस मजलिस में तशरीफ लाए। जब मजलिस में तशरीफ लाए तो फिर शेख अबुल वफा अबुल रिजा ने अपने खिताब को रोका, फिर जो है मुखातिबों की फरमाया इस बच्चे को मजलिस से बाहर कर दो। दूसरी मरतबा मजलिस से बाहर कर दिया गया, फिर आप अंदर दाखिल हुए, फिर तीसरी मरतबा मजलिस से आपको बाहर कर दिया गया। जब आप तीसरी मरतबा जब बाहर किए गए फिर दोबारा आप मजलिस में आप तशरीफ लाए तो उस वक्त जो है शेख अबुल वफा अबुल रिजा अपने गुफ्तगू को रोक कर जब पीराने पीर उस मजलिस में आकर बैठ रहे थे आवाज दी कि अब्दुल कादिर तुम वहां ना बैठो इधर आओ फरमाया, तो पीराने पीर रहमतुल्लाह ताला अलैह आप जो है पीछे से जो है सामने तशरीफ लाए। उस वक्त जो है शेख अबुल वफा अबुल रिजा अपनी कुर्सी से उठ गए और लोगों से खिताब करके फरमाया मुखातबों के फरमाया कि लोगो मैं इस बच्चे को बार बार इस मजलिस से बाहर कर रहा था, मकसद मेरा क्या था कि तीन मरतबा मजलिस से बाहर किया इसलिए किया ताकि तुम अच्छी तरह देख लो ये बच्चा कोई मामूली बच्चा नहीं है। और जब चौथी मरतबा दाखिल हुए तो आपने करीब करके लोगों को इन्हें मुखातबों के फरमाया वो इसलिए कि मैं अपनी निगाह विलायत से देख रहा हूँ ये बच्चा आगे चलकर बहुत ऊँचे मुकाम पर फायज होगा, बहुत बुलंद मुकाम पर फायज होगा। उसके बाद आपने क्या फरमाया, फरमाया कि मैं निगाह से देख रहा हूं अपनी विलायत की निगाह से एक ऐसा वक्त आएगा कि ये बच्चा अब्दुल कादिर मेंबर से अपनी विलायत का ऐलान करेगा कि कदम यहाज ही अला रकबतिन कुल्ली वली अल्लाह कि मेरा कदम तमाम औलिया की गर्दनों पर। आपने जो है उस वक्त ही जो है ना पीराने पीर गौसे आजम सगीर रहमतुल्लाह ताला के मकाम को उस पूरी मजलिस में शरीक होने वाले तमाम अफराद के सामने वाजे कर दिया। तो उस वक्त जो है आप अपनी नशीत से उठकर अब्दुल कादिर गिलानी के जो है ना पेशानी मुबारक को चूमा, अपने सीने से लगा लिया, और आपके पास जो आपका जो असा था प्याला था वो सब निकालकर अब्दुल कादिर गिलानी को अता कर दिया। उसके बाद किसी ने कहा कि ए शेख अबुल वफा अबुल रिजा आप क्यों अब्दुल कादिर गिलानी को अपना मुरीद नहीं बना लेते। तो शेख उस वक्त जो है शेख अबुल वफा अबुल रिजा ने फरमाया मैं ये भी देख रहा हूँ निगाह विलायत से कि इनकी पेशानी पर ये लिखा हुआ है, इनको मेरी निस्बत नहीं है, इनको शेख अबू सईद अल मखज़ूमी रहमतुल्लाह तआला के ये मुरीद होने वाले हैं, ये मेरे पास इनकी जो है निस्बत नहीं है, उनको फैज़ और निस्बत वहाँ से अता कर दिया जाएगा। तो अलगर्ज़ पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला मादरज़ात वली थे, माँ पेट आप जो है ना
विलायत पर फायज थे और मापेट आप वली बनकर आप इस दुनिया में तशरीफ लाए। किसी को विलायत जो है मेहनत कसब रियाजत इबादत के बाद अल्लाह तबारक व तआला जिसको कबूल कर लेता है उसको विलायत का दर्जा अता करता है। मगर पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह मापेट वली बनकर पैदा हुए, मुजाहिदा भी किया, मेहनतें भी की, रियाजत भी किया, इबादत भी किया। इंशाअल्लाह तबारक व तआला आखिर में जो है आपके मुजाहिदात, आपकी रियाजत, आपकी इबादत के तालुक से चंद बातें मैं आपकी गोशे गुजार करूंगा। अलगर्ज बताना यह मकसूद है कि पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह कम सिनी की उम्र में ही हिफ्ज़ कुरान की सआदत को मुकम्मल फरमाया और इसी तरह बगदाद तशरीफ लाकर बड़े बड़े अजिल्ला उलमा मुहद्दिसीन फुकहा के पास बैठकर आपने जो है ना उलूम ज़ाहिर को आपने हासिल फरमाया और आपके असातिज़ा शुयूख में ही आपके जो शायख हैं शेख अबू सईद अल मखज़ूमी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप जो है ना आपके उस्ताद भी हैं और आपके शायख भी हैं, आपने यहाँ से नस्बत को भी हासिल फरमाया। तो गोया जो है हज़रत पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह के मकाम विलायत और आपकी सीरत तय्यबा के कुछ हालात हम जो बयान करते हुए आ रहे हैं, तो इस तरह आपने जो है ना उलूम ज़ाहिर से आपने फरागत हासिल की, उसी तरह उलूम बातिन को भी जो है अपने शेख की सोबत पे रहकर आप जो है वो तमाम उलूम को आपने हासिल फरमाया। और उलूम ज़ाहिर में भी पीराने पीर का क्या मकाम था ये बात को समझने की हमें ज़रूरत है। पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह को 13 उलूम पर आपको महारत थी और 13 उलूम पर आप जो है ना रोज़ाना दर्स दिया करते थे। तलबा के लिए अलग वो दर्स होता था, अवामुन्नास के लिए जो बाज़ू नसीहत की मजलिसें अलग होती थी, इसके साथ साथ 13 उलूम पर पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह आप दर्स दिया करते थे, लोगों को इल्म दिया करते थे 13 किस्म के इल्म का। तो नाज़रीन सामईन मोहतरम ये मकाम ये मरतबा हज़रत पीराने पीर ग़ौसुल आज़म शेख अब्दुल क़ादिर गीलानी का है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने हुज़ूर पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह को ये मकाम अता किया। अगर आप पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला की सीरत को पढ़ेंगे आपके मकाम मरतबे को इस बात माने वाज़े हो जाएगा हमारे सामने कि पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह की विलादत बसआदत से कबल आपका जिक्र मुबारक मौजूद था। कई औलिया अल्लाह कई सुलहा ने पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह की विलादत बसआदत से पहले पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह के जिक्र को किया कि एक शख्स हमारे बाद आने वाले हैं और उनका बहुत ऊंचा मुकाम होगा और औलिया की गर्दनों पर आपका कदम मुबारक होगा। इस तरह जुनैद बगदादी रहमतुल्लाह तआला ने आपकी विलादत बसआदत से कई सौ साल पहले कबल जो है ना आपने दौरान खुतबा कुछ कलिमात अदा किए, अपनी गर्दन को झुका दिया। जब जुमा हो चुकी तो लोगों ने पूछा हज़रत आज खिलाफ मामूल हमने कुछ कलिमात आपकी ज़बान से अदा होते हुए सुना, फिर आपने अपनी गर्दन को झुका लिया, फरमाया मैं अपनी निगाह विलायत से देख रहा हूँ कि सरजमीन बगदाद में एक ऐसा बच्चा आएगा जो ये ऐलान करेगा कि कदमी हाज़ ही अला रकबतिन कुल्ली वली अल्लाह, कि वो जो है ना अपनी विलायत का ऐलान करेगा, तमाम औलिया की गर्दनों पर उसका कदम मुबारक होगा। तो गोया मैंने बतौर मोहब्बत के अपनी गर्दन को झुका लिया फरमाया। तो नाज़रीन सामईन मोहतरम ये बात से मैं अंदाज़ा हो सकता है कि पीराने पीर का क्या मकाम है, क्या अजमत क्या शान है कि आपकी विलादत से पहले आपकी दुनिया में तशरीफ आबारी से पहले औलिया अल्लाह आपका जिक्र करते हुए दुनिया तशरीफ ले गए। तो नाज़रीन सामईन मोहतरम ये पीराने पीर ग़ौसुल आज़म का मकाम है, इल्मी एतबार से भी ये मकाम है और जो है विलायत में भी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बहुत बुलंद मकाम अता किया और जो है विलायत देना विलायत लेना ये मकाम पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत पीराने पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह मकाम अता फरमाया। नाज़रीन सामईन मोहतरम इसी तरह बहुत सारे वाक़ियात भी आपने बारह मरतबा पहले भी मुझसे और कई उलमा से आपने सुना है कि आपने जो है ना चोरों को जो है ना कुतुब बना दिया, विलायत का दर्जा अता कर दिया और जो है आपकी सीरत में बेशुमार वाक़ियात करामात के ताल्लुक से, वो भी इंशाअल्लाह ताला अलग मौजू है करामात पीराने पीर ग़ौसुल आज़म मुस्तगीर पर, वहाँ पे दिगर उलमाए कराम से भी आप करामात ग़ौसे आज़म को आप समाअत फरमाएंगे। आइए नाज़रीन सामईन मोहतरम मैं आपको ये बात बताता चलूँ कि विलायत में बुलंद मकाम अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पीराने पीर को अता किया। बाज़ जो है ना बुजुर्गान दीन जो पीराने पीर ग़ौसुल आज़म की शान में जो अशआर बयान किए हैं उसमें वही है कि जो है ना ग़ौसे आज़म दरमियान औलिया चू मोहम्मद दरमियान अम्बिया, कि ग़ौसे आज़म औलिया में अख्ताब में वो बुलंद मकाम रखते हैं, नुमाया मकाम रखते हैं जो मकाम अम्बिया व रसूल में मोहम्मद रसूलुल्लाह का जो मकाम है। तो पता ये चला कि जो शान अम्बिया व रसूल में अकाल सलातम की है वही शान औलिया अख्ताब में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी की रखी है। तो गोया नाज़रीन सामईन मोहतरम बहुत बुलंद दर्जा आपका है और जो है हर ज़माने में हर दौर में तमाम बुजुर्गान दीन ने पीराने पीर रहमतुल्लाह तआला अलैह की विलादत बसआदत 34 सदी हिजरी से अगर आप देखेंगे अवाखिर से और आज तक भी उस ज़माने से जितने बुजुर्गान दीन वहाँ से उस वक्त से हो और बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन फुकाहा बड़े बड़े आइमा
जो बड़े बड़े मुहद्दिसीन 5वीं सदी से लेकर आप देख लेंगे 14वीं सदी तक कोई ऐसा दौर नहीं गुजरा कि तमाम ने बिल इत्तेफाक बुजुर्गान दीन हो, सूफिया इकराम हो, मशाकीन इज़ाम हो, सुलहा औलिया हो, उलमा हो, और जो मुहद्दिसीन हो, फुकहा हो, आइमा मुश्तहिदीन हो, बड़े बड़े जो अकाबरीन गुजरे हैं 5वीं सदी से लेकर, उन सबों ने भी इत्तेफाक पीरान पीर गौसुल आज़म शहीदुल्ला शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी के मकाम व मरतबे का एतराफ़ फरमाया। इस तरह जो है अगर आप देखेंगे मुल्ला अली क़ारी रहमतुल्लाह तआला बहुत बड़े मुहद्दिस हैं, बड़े बड़ी कुतुब आपने अहादीस की लिखी है और शुरुहात भी आपने लिखी है और बड़े बड़े किताबों को तसनीफ़ व तालीफ़ फरमाया, वक्त के बहुत बड़े मुहद्दिस भी हैं और फ़िक़्ह हनफ़ी के बहुत बड़े इमाम भी हैं, और वो जो है आपने भी पीरान पीर गौसुल आज़म सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी रहमतुल्लाह तआला की मकाम मरतबा सीरत और आपके कमालात पर आपने भी किताब को तहरीर फरमाया। इसी तरह इमाम इब्ने हजर अस्क़लानी रहमतुल्लाह तआला आपने भी जो है पीरान पीर रहमतुल्लाह तआला के इतने बड़े मुहद्दिस, इमाम इब्ने हजर अस्क़लानी जो फतहुल बारी शरा सैयद बुखारी लिखा, इतने बड़े मुहद्दिस हैं, मगर आप देखेंगे जहाँ पर उन्होंने हदीस पर काम किया, जहाँ पर आपने दिगर उलूम पर आपने काम किया, वहीं पर आपने जो है पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी के मकाम और मरतबा आपकी सीरत पर आपने जो है ना किताब को तस्नीफ़ व तालीफ़ फरमाया। पता ये चला कि हर ज़माने में, हर दौर में बड़े बड़े अजिल्ला मुहद्दिसीन और बड़े बड़े उलमा ने पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी के मकाम का, आपके मरतबे का एतराफ़ किया। सिर्फ मकाम और मरतबे का एतराफ़ नहीं किया, उसके साथ साथ पीरान पीर रहमतुल्लाह तआला की सीरत पर जो है ना उन्होंने किताबों को लिखकर बताया। हर ज़माने में पीरान पीर का फैज़ान जारी व सारी है, आपका इल्मी मुकाम भी बहुत ऊँचा है। इसी तरह जो है बड़े बड़े उलमा को भी आपकी जो है मजलिस में रहने का शर्फ हासिल हुआ। जिस तरह इमाम इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह तआला को देखेंगे, इतने बड़े मुफस्सिर हैं, इतने बड़े जो है ना आलिम दीन हैं, इतने बड़े मुहद्दिस हैं, लेकिन आपकी सीरत में ये बात देखेंगे कि अल्लामा इमाम इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह तआला गौसुल आज़म सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी की मजलिस में शरीक हुआ करते थे और पीरान पीर रहमतुल्लाह तआला के अकीदत मंदों में आपका शुमार हुआ करता था। तो पता ये चला कि पीरान पीर की मजलिस होती थी जहाँ पर अवामुन्नास आते थे, जहाँ पर औलिया सुलहा शरीक होते थे, वहीं पर बड़े बड़े उलमा मुहद्दिसीन भी जो है आपकी मजलिस में शरीक हुआ करते थे और आपसे इस्तिफादा फरमाया करते थे। आइए इसी तरह सामईन नाज़रीन मोहतरम, आखिरी बात आपके जो है मुजाहिदात और इबादत के तल्लुक़ से चंद बातें आपके सामने रखता चलूँ कि पीरान पीर रहमतुल्लाह तआला की सीरत में ये बात मौजूद है, आप 25 साल तक जंगलों बियाबानों में जो है आपने अल्लाह की इबादत की, आबादी को आपने तर्क कर दिया और आप जो है लोगों से जो है ना मेल मिलाप को जो है ना तर्क करके तकरीबन 25 साल तक जंगलों बियाबानों में अल्लाह की इबादत में मसरूफ रहे, सूखे पत्ते खाकर जो है आपने जो है उस वक्त ज़िंदगी बसर फरमाई। इसी तरह हज़रत अबुल फ़ताह हरावी रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं कि मैं 40 साल तक सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी के साथ रहा, आपकी सोबत में रहा, मैंने देखा आप 40 साल ईशा के वजू से जो है आप फजर की नमाज आप पढ़ा करते थे। और इसी तरह शेख अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह तआला आप अपनी किताब में लिखते हैं पीरान पीर रहमतुल्लाह तआला 15 साल रात भर जो है 15 साल हर रात आप जो है ना एक कुरान मजीद की तिलावत को मुकम्मल फरमाया करते थे। इन 15 साल तक जो है आपका ये मामूल रहा, हर रात आप जो है ना मुकम्मल कलामुल्लाह शरीफ की आप जो है ना तिलावत फरमाया करते थे। शेख अबू अब्दुल्ला नजार रहमतुल्लाह तआला से मरवी है, आप फरमाते हैं कि गौसुल आज़म ने फरमाया मैंने बड़ी बड़ी सख्तियाँ और बड़ी बड़ी मशक्क़तें बर्दाश्त की, अगर वही सख्तियाँ मशक्क़तें अगर किसी पहाड़ पर अगर डाली जाती थी वो पहाड़ फट जाता, रेजा रेजा हो जाता। और इसी तरह जो है आपके मामूलात में ये बात ही मौजूद है कि आप हर रोज़ 1000 नवाफिल आप जो है पढ़ा करते थे। और नाज़रीन सामईन मोहतरम, और कैसा बुलंद मकाम था आपका, कैसा बुलंद मरतबा आपका था। ये एक मरतबा का वाकया मैं आपके सामने रखता चलूँ कि आपके शहजादे एक मरतबा आपसे अर्ज़ किया कि अब्बा जान, वो भी बहुत बड़े आलिम दीन थे, और आपसे फरमाया कि बाबा जान मैं जो है आज वाज़ो नसीहत करूँगा, आज मैं ख़िताब करूँगा। तो पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी ने आपने उनको इजाज़त दे दी, तो आपके फ़र्जंद ने बहुत ही फसाहत और बलागत वाली बहुत जामे तकरीर आपने फरमाई, लेकिन जो है अवामुन्नास के अंदर जो है कोई ऐसा जो है उस खिताब का कोई असर नहीं हुआ, जबकि ऐसा इल्मी खिताब आपने किया था, ऐसी फसाहतें उसके अंदर थी, ऐसी बलागतें उनके अंदर थी, लेकिन इसके बावजूद भी अवामुन्नास पर, हाजरीन मजलिस पर कोई ज़्यादा असर जो है नज़र नहीं आया। फिर उसके बाद आप बैठ गए हज़रत पीरान पीर सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी रहमतुल्लाह तआला, आप वाज़ो नसीहत के लिए खड़े हो गए और आप जब खिताब फरमाते, आपका ये मामला था कि जो आप खिताब करते सामने बैठने वाला शख्स जो आवाज़ को आपकी सुना करता था, आखिर में बैठे वाले शख्स भी उसी तरह उसी को आवाज़ को सुना करता था, यह आपकी करामत थी। हजारों का मजमुआ होता था, कोई माइक सिस्टम वाला नहीं था, लेकिन इसके बाद देखिए पीरान पीर की यह करामत थी, सामने बैठने वाला शख्स
जिस तरह सुना करता था आखिर में जो बैठता था वो भी उसी तरह सुना करता था। जब आपने जो वाज़ो नसीहत की शुरू किया किताब में और आपने एक जुमला फरमाया, नाम लेके फरमाया, फला की माँ ने जो है चीके पर जो है दूध रखा, बिल्ली आई और उसको जो है ना पी कर चले गई, फरमाया एक जुमला आपका इसी तरह जो है ना मिली आई, चीके से जो है ना दूध गिराई और चले गई, और इस तरह का एक कलिमा भी आपके जो है ना सीरत के अंदर मिलता है। तो जब ये बात लोगों ने ये बात सुनी तो मजमू पर कैसा असर हुआ, जुमला क्या था, फला की माँ ने चीके पे दूध रखा और बिल्ली आई उसको गिरा दी चले गई, फरमाया। तो ये जो कलिमे का जो असर हुआ, इतना असर हुआ कि कई लोग मजलिस से उड़ गए, किसी की जो है ना रूहे परवाज हो गई, कोई मजलिस से उठा अपने कपड़ों को फाड़ लिया और यानी बियाबानों की तरफ निकल कर चला गया, लोगों पर जो है ना ऐसा आलमतारी हो गया, लोग जारो खतार रोना शुरू कर दिया। बस एक जुमला क्या था, बिल्ली आई चीके से दूध गिराई और चली गई, बस ये पी के चले गई, ये जुमले का असर हुआ। जब ये मजलिस पर ये आलम ये कैफियत तारी हो गई, जब खिताब मुकम्मल हो गया तो उसके बाद आपके फर्जंद ने पूछा, बाबा जान मैंने इतनी बड़ी फसाहत वाली तकरीर की, लोगों पर कोई असर नहीं हुआ, आपके ये चंद जुमलों का इतना बड़ा असर लोगों पर हो गया, ये क्या मामला है। फरमाया कि बेटे तुमने जबान पर मेहनत की, जबान का असर जबान तक रहता है, और हमने दिलों पर मेहनत की है तो दिलों का असर दिलों पर होता है। फरमाया और वो जो जुमले की जो आपने फरमाया था कि जो है ना बिल्ली आई चीखे से जो है दूध गिराई और चली गई, इसमें क्या माना था कि इंसान जो है इसमें क्या तालीम का पहलू था, वो जो कलिमात के अंदर जो पोशीदा जो रुमूज थे वो ये थे कि इंसान जो है अपने माल को कहीं रख देता है और कहता है कि वो हिफाजत में है, वो अपने माल की हिफाजत में वो रख कर कहता है कि हाँ मेरा माल महफूज है। लेकिन ये बात याद रख लें, इंसान एक होती है तदबीर अख्तियार करना, इंसान क्या करता है माल को रखता है, कहता है ये सेफ जगह पर है ये महफूज है, लेकिन ये बात याद रख लें कि तदबीर पर तकदीर गालिब आ जाती है। यानी अगर चीके से जो है ना बिल्ली आई दूध गिराई चले गई, चीपे पे कोई चीज रखी जाती है तो समझता है इंसान वो चीज महफूज है, मगर बिल्ली आई वहां से भी जो है ना वो चीज को पीकर चली गई या गिराकर चली गई, क्या माना है कि इंसान तदबीर को इख्तियार करता है। लेकिन इंसान को चाहिए, बंदे को ये चाहिए कि तदबीर को इख्तियार करे, भरोसा तदबीर पर ना करे, भरोसा तकदीर पर करे। फरमाया तो तदबीर इख्तियार जरूर करना है मगर भरोसा क्या करना है, अल्लाह की जात पर करना है। तो गोया तदबीर पर तकदीर गालिब आ जाती है। तो गोया ये आपके मुबारक सीरत के कुछ हालात आपके सामने रखे गए। पीरा नबी सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी का विसाल मुबारक, बाज रिवायत में 11 रबी उसानी, बाद में 17 की रिवायत मिलती है, और इस तरह जो है 91 साल आपकी उम्र मुबारक रही। 561 हिजरी में हज़रत पीरान पीर गौसुल आदम सैयदना शेख अब्दुल क़ादिर गिलानी रहमतुल्लाह तआला अलैह का विसाल मुबारक हुआ। ये आपकी मुबारक सीरत के चंद पहलुहात मैंने आपके सामने रखा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में दस्त दुआ हूँ, परवरदिगारे आलम हम सबको हज़रत महबूब सुभानी कुतुब रब्बानी पीर लासानी क़िदील नूरानी शेख अबू मोहम्मद मोहियुद्दीन अब्दुल क़ादिर गिलानी की हयात तय्यबा को पढ़ने समझने सुनने उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। वमा अलैना इल्लल बलाग वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।